Hello students, I Rachna Agarwal welcome you all into this class. It's rainbow book I'm teaching here. Class 12th chal raha English compulsory first, and chapter 1 has already been done, and chapter 2 also we have started. I have started it, a room 2x10x8, lesson number 2. इसके मैं कुछ एपिसोड्स बना चुकी हूँ. आई होप आपने वो सभी देखे होंगे. टिल दिस पैराग्राफ आई हैव ऑलरेडी टॉट यू. आई होप आप लोगों को वो सब कुछ ध्यान होगा जो कुछ भी मैंने बताया है. रिव्यू में आप लोगों को दे देती हूँ कि वॉट एवर आई हैव टॉट यू दैट ड्यूरिंग द इन पैराग्राफ्स में जो आपने ऑलरेडी पढ़ा है दैट ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ आवर हाउस मिसेज मालिक सुपरवाइज्ड एवरी डिटेल. शी वुड बी सीन स्टैंडिंग एट द साइट विद हर अम्ब्रेला थ्रू आउट द डे. वो पूरे पूरे दिन खड़े रहते थे. एट टाइम्स शी गेव अ हैंड टू द मेजन्स एंड अदर्स. She was first to arrive at the construction site and left after everyone had gone. I hope you remember this paragraph that I have explained to you. She ensured that there was no wastage of material. She also ensured that the labor did not idle about. Construction work of the house was completed. Then Mrs. Malik insisted that she would have new furniture made for the house. She would not let the old furniture enter the new house, not a piece of it. She thought of various plans for doing up the house, to decorate the house. So we can say that Mrs. Malik, she was very interested in getting her house built and furnished. But the newly built constructed house of the Maliks was acquired by the government. This made Mrs. Malik furious in the beginning, but the next moment Mr. Malik informed that rent has been assessed, so she quietened down. It was taken over for a heavy rental value. The substantial rent, which began to be credited to their bank account regularly, made the Maliks happy. Compared to the frequent complaints and demands that private tenants frequently keep on putting forth, and their irregularity in payment of rent, tenancy by the government was a pleasant experience. It was not a headache like the private tenants. This aspect made the Maliks happy. Now, several changes had also come out, as you know, in these paragraphs. Mrs. Malik's family and Mr. Malik's family, by that time Mr. Malik retired. And the several changes were like as that Maliks had got their own house built. Mrs. Malik took keen interest in getting their house built and furnished. She took lot of pain in getting the house ready. After this, Mrs. Malik's mother-in-law expired and their daughter had been married. Mr. Malik thought that his son should be married before he retired. Mr. Malik's this wish also got fulfilled. Unhone bete ka bhi shaadi kar diya. The Malik's son had been married. Now Mr. Malik had retired from service and their house had not yet been released by the government. So Mr. Malik, Mrs. Malik अब अपने बेटे बहू के साथ में एक किराए के मकान में रह रहे थे. Mr. Malik जो थे अभी भी struggle कर रहे थे कि घर release हो जाए, but his end came और finally उनका end आ गया. और Mr. Malik जो है बिना अपने घर के अंदर एक भी दिन रहे passed away हो गए, भगवान को प्यारे हो गए. आई होप आपको ध्यान होगा ये जो मैंने आपको पैराग्राफ्स में बताया था. नाउ विद इन द 3 months वी विल बिगिन फ्रॉम हियर. नाउ विद इन 3 months द हाउस वॉज रिक्विजेंड. मिस्टर मलिक्स डॉटर इन लॉ वॉज कीनर देन मिसेज मलिक टू शिफ्ट टू हर ओन हाउस. डी रिक्विजेंड का माय डियर स्टूडेंट्स मतलब होता है वेकेटेड. जो अधिकरण गवर्नमेंट ने कर लिया था उन लोगों का वो अब गवर्नमेंट ने हटा लिया है. तो अब मिस्टर मलिक के डेथ के बाद में जो है अब उनको घर मिल गया है वापस. अधिकरण जो है वो गवर्नमेंट का हट गया है और अब उन्हें 3 महीने बाद उस घर के अंदर उनको शिफ्ट करना था. 3 महीनों के अंदर अंदर उस मकान से अभी अधिकरण हटा लिया गया था. और जो मिसेज मलिक दी रिक्विजेंट आई होप यू हैव रिटन कीनर मीन्स मोर ईगर. कीनर मीन्स अधिक इच्छा थी उनकी. उनकी जो बेटे की बहू के लिए वर्ड यूज हुआ है कीनर मोर ईगर. तो मिसेज मलिक्स डॉटर इन लॉ वॉज कीनर देन मिसेज मलिक. तो श्रीमती मलिक की जो बेटे की बहू थी वो खुद अपने घर में जाने के लिए श्रीमती मलिक से भी ज्यादा उत्सुक या इच्छुक थी. उनकी बड़ी इच्छा थी बेटे की बहू की भी. द मोमेंट दे वर रिस्टोर्ड पोजेशन ऑफ द हाउस शी हैड
it painted and polished and started shifting. The furniture dealer had been ordered to supply a number of pieces which he did. So now what happens, Mrs. Malik ki jo putravadhu hai wo jyada ichchuk hai ghar mein jane ke liye. To jaise the moment, jaise hi unhe pata chala, usi moment jab se unhe ghar ka possession mila, unhone ghar ko polish karwa liya bete ki bahu ne. She yahan pe use hua hai Mrs. Malik ki putravadhu ke liye. उन्होंने घर को पॉलिश करवा लिया, कलर पेंटिंग करवा लिया और शिफ्टिंग की तैयारी भी करने लग गई. और फर्नीचर जो डीलर होता है, जो शॉपकीपर होता है, जो सेलर होता है, उससे फर्नीचर का बहुत सारा सामान भी उन्होंने कहा कि वो सप्लाई कर दे, उनको भिजवा दे. और उस फर्नीचर वाले शॉप वाले ने भी उनका ऑर्डर जो है वो कम्प्लीट कर दिया. इस तरीके से हम देख सकते हैं कि मिसेज मलिक की जो पुत्र वधु है वो घर में, नए घर में जाने के लिए कितनी उत्सुक है. उन्होंने बहुत, जैसे मिसेज मलिक उत्सुक थी, वैसे ही मिसेज मलिक की पुत्र वधु उत्सुक है. और वो बहुत इच्छा से घर के अंदर उन्होंने पॉलिश भी करवा दिया, रीपेंट भी करवा दिया, फर्नीचर भी डलवा दिया और शिफ्टिंग की तैयारियां में लग गई. दे हैड टू शिफ्ट ऑन मंडे मॉर्निंग बट एज दे वोक अप दे फाउंड दैट इट वॉज रेनिंग. द डाउनपोर वॉज रेदर हैवी. They waited and waited. Then it was time for Mrs. Malik's son to go to the office. It was decided that they would shift in the evening. Now let us have a few word meanings of it. Restore means given back, वापस पा लेना. Possession means ownership. You can see I have written for you all. Downpour means heavy rain, तेज बारिश. Throughout the day means whole day. So, Monday morning उन्होंने शिफ्ट करने का सोचा था कि दे विल शिफ्ट इन देयर न्यू होम ऑन मंडे. बट जैसे ही वो लोग वोक अप, जैसे ही वो लोग सुबह उठे तो दे फाउंड दैट, उनको लगा कि ये तो बारिश हो रही है और बारिश कुछ ज्यादा ही हैवी थी. इट डाउनपोर मीन्स हैवी रेन. तो बारिश जो थी कुछ ज्यादा ही जोर से हो रही थी. वेट करते रहे कि बारिश रुक जाए तो घर में शिफ्ट हो जाए, बारिश रुक जाए, वेट ही करते रहे. एंड देन श्रीमती मलिक जो है, मिसेज मलिक जो है, उनके बेटे को ऑफिस जाना था. हाउ लॉन्ग ही शुड वेट, ऑफिस जाने का टाइम हो गया. तो ये डिसाइड हुआ कि वो लोग अब शाम को शिफ्ट करेंगे. इट कंटिन्यू टू रेन थ्रू आउट द डे. इट वॉज रेनिंग एज हैविली एज एवर इन द इवनिंग ऑल्सो. मंडे बीग एन ऑस्पिशियस डे. मिसेज मलिक वॉन्टेड टू शिफ्ट इफ दे कुड. आउट ऑफ कंसिडरेशन फॉर हिज मदर, the son decided to shift even though it continued to rain heavily. They sent for a taxi in addition to their own car and made a formal move. The rest of the luggage could be shifted later. It was raining incessantly. Sitting in the back of the car, Mrs. Malik was lost in memory. So let us have a few word meaning. Throughout the day means whole day. Din bhar. Auspicious means shubh ya favorable. Consideration means thought, vicharo ka samman karna, thoughts ke bare mein hai. Sent for means they sent for a cab, taxi, uske liye bula lena. Luggage means samman jo hota hai, hamara baggage jo hota hai, chahe wo bags ho, suitcases ho, etc. Then the next word is incessantly. Incessantly means without a pause, without stoppage, बिना रुके, लगातार. Now let us understand this paragraph. It continued to rain. अब पूरे दिन ही बारिश होती रही और शाम को इतनी तेजी से बारिश हो रही थी कि पहले कभी उन्होंने ऐसा प्लान नहीं किया था कि इतनी तेज बारिश होगी. आज तो इतनी तेज बारिश हो रही थी, वो लोग महसूस कर रहे थे कि आज तो बहुत ज्यादा तेज शाम को भी बारिश हो रही थी. क्योंकि बट सोमवार जो था उनका, मंडे जो था ऑस्पिशियस डे था, मुहूर्त का था, उनके स्टार्स जो थे उनके फेवर में थे, शुभ मुहूर्त का दिन था. सो श्रीमती मलिक जो है, मिसेज मलिक जो है, शी वांटेड टू शिफ्ट. वो चाहती थी कि ये उनके लिए अगर पॉसिबल होता, इफ दे कुड, अगर पॉसिबल है तो आज के मुहूर्त को नहीं टाला जाए और आज ही के दिन घर में शिफ्ट किया जाए. अब आउट ऑफ कंसिडरेशन, कंसिडरेशन मतलब सम्मान करते हुए, लिहाज करते हुए, तो अपनी माँ की बातों का, अपने माँ के विचारों का सम्मान करते हुए सन ने ये डिसाइड किया कि वो आज ही, चाहे कुछ भी हो रहा हो, बारिश वगैरह, वो आज कंटिन्यू रेन के अंदर ही आज शिफ्ट करेंगे. उन्होंने कैब वाली टैक्सी को कॉल किया इन एडिशन टू देयर ओन कार.
खुद की गाड़ी भी थी बट एक कैब उन्होंने और हायर कर ली, एक टैक्सी और हायर कर ली और एक फॉर्मल मूव उन्होंने किया। और जो बाकी का सामान था जो इतना जरूरी नहीं था वो बाद में आ जाएगा, जरूरी का सामान जो है वो फॉर्मल जो है जरूरत का सामान जो है वो अभी एक और टैक्सी उन्होंने कैब बुलवा ली है उसमें आ जाएगा। बट बारिश जो थी वो तो बिना रुके विदाउट स्टॉपेज विदाउट अ पॉज कॉन्टिन्यूसली आज हो रही थी। और गाड़ी की सीट के अंदर पीछे बैठी हुई जो मिसेज मलिक थी वो अपनी मेमोरीज में खो गई, जो पुराने विचार थे उनके घर में जब बन रहा था उनके अंदर वो खो गई। व्हाट पेंस शी हैड टेकन व्हाइल द हाउस वाज अंडर कंस्ट्रक्शन, द डेज व्हेन शी मिस्ड हर मील्स, द डेज शी स्टूड इन द स्कॉचिंग हीट ऑफ द सन सुपरवाइजिंग द वर्क इन प्रोग्रेस, द डेज शी वाज ड्रेंच्ड इन रेन, द आर्किटेक्ट हैड प्रिपेयर्ड अ स्केच ऑफ द हाउस इन कलर, द वे इट वुड लुक व्हेन कंप्लीटेड, इट हैड द फिगर ऑफ द लेडी ऑफ द हाउस स्टैंडिंग ऑन द वेरांडा विद हर बैक टूवर्ड्स द मार्बल पिलर, एलिगेंट एंड ग्रेसफुल, एन इमेज ऑफ कंटेंटमेंट, क्लैड इन अ मैरून सारी। मिसेस मलिक फेल्ट दैट द आर्किटेक्ट हैड पेंटेड हर बट शी नेवर वो मैरून कलर्ड सारी, द फिगर इन द स्केच हाउएवर वॉज एज टॉल एज मिसेस मलिक, reclining against the pillar she stood the way Mrs. Malik used to stand. Mrs. Malik saw the figure in the sketch and would go and stand before the dressing table many a time. She thought she must show that sketch to her daughter-in-law sometime. Let us have a few word meanings. स्कॉचिंग मीन्स बर्निंग मीन्स जलन वाली जो गर्मी होती है तपती हुई गर्मी, ड्रेंच्ड मीन्स पानी या पसीने से भीग जाना गीले हो जाना एकदम बुरे तरीके से तर बतर हो जाना, एलिगेंट मीन्स ग्रेसफुल एंड अट्रैक्टिव आकर्षक सुरुचिपूर्ण होना बहुत ज्यादा सुंदर होना, ग्रेसफुल मीन्स भव्य, कंटेंटमेंट मीन्स फीलिंग ऑफ बींग फुली सेटिस्फाइड संतोषजनक, क्लैड मीन्स ड्रेस्ड, रिक्लाइन मीन्स इन अ पोजिशन ऑफ रेस्टिंग, कम्फर्ट की पोजिशन की एक पोज है ये टेक लगा के जो खड़ा होना होता है उसके लिए वर्ड है। आई होप यू माइट हैव रिटन, अगर आप नहीं लिख पाए हो तो पॉज प्ले करके आप वर्ड मीनिंग्स लिख सकते हैं, द स्क्रीन इज वेरी क्लियर एंड विजिबल टू यू ऑल, आई होप यू हैव रिटन दैट। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दिस पैराग्राफ। So, now she is remembering that कि कितनी ज्यादा उन्होंने पेन्स उसको कंस्ट्रक्शन का जब हुआ है तो उन्होंने फेस किए हैं। कार की जो सीट पे हैं वो बैठी हैं अभी। She is remembering so many pains that she has borne, जो उन्होंने फेस किए हैं, कितने ही बार जो है उन्होंने दिन का खाना मिस किया है, बिना खाना खाए वो साइट के ऊपर चली गई थी काम का सुपरविजन करने के लिए, वो भरी दोपहर में तपती धूप में वो खड़ी रहती थी, भरी धूप में वो खड़ी रहती थी और जब बारिश का मौसम आता तो किस तरीके से वो पानी से तर बतर भीग जाया करती थी बारिश के अंदर, ड्रेंच्ड इन रेन। द आर्किटेक्ट जो वास्तुकार था जो आर्किटेक्ट था उसने एक रंगीन स्केच तैयार किया था, एक कलर्ड स्केच तैयार किया था, स्केच मतलब होता है रेखा चित्र, एक रंगीन स्केच तैयार किया था वो जो पूरा वैसा दिखता था कि घर में जाने पर कैसा दिखने वाला है, तो उस स्केच के अंदर एक घर के एक जो है लेडी जो होती है जो मालकिन जो हो सकती है उनका एक जो था इसके अंदर ड्राइंग था, जो मार्बल के पिलर की तरफ खड़ी है पीठ करके बरामदे की तरफ खड़ी है, बहुत एलिगेंट बहुत भव्य और बहुत सुंदर आकर्षक रूप से एक संतोष की मानो मूर्त थी, डार्क मरून कलर का साड़ी पहनी हुए थी। तो जो फिगर था जो फीमेल का फिगर उसके अंदर बनाया गया था ऐसा लगता था कि जो आर्किटेक्ट है उन्होंने मिसेज मलिक का ही वहां पे बनाया था, बट नेवर वो मरून कलर्ड साड़ी, बट मिसेज मलिक ने तो कभी भी गहरे लाल रंग की साड़ियां पहनी ही नहीं थी, तो उस
रेखा चित्र में जो चित्रित आकृति का जो कद था, उसकी जो हाइट थी वो लगभग एज टॉल एज मिसेज मलिक, उसकी जो हाइट थी वो लगभग श्रीमती मलिक की हाइट के ही बराबर थी। तो खंभे पर टेक लगा करके वह आकृति वैसे ही खड़ी थी जैसे खुद मिसेज मलिक जो है खड़ी हुआ करती थी। मिसेज मलिक जो स्केच के अंदर आकृति को देखती और कई बार ड्रेसिंग टेबल के सामने जाती थी और वैसे ही खड़ी होती थी। उन्होंने सोचा था कि वो किसी दिन अपनी पुत्र वधु को वो स्केच जरूर दिखाएंगी, पेंटिंग जो है वो जरूर दिखाएंगी। नाउ लेट अस स्टडी अहेड। हर डॉटर इन लॉ वॉज सिटिंग ऑन द फ्रंट सीट विद हर हस्बैंड। मूविंग द रियर व्यू ग्लास ऑफ द कार टुवर्ड्स हर, शी स्टार्टेड रीपेंटिंग हर लिप्स। वेयर वॉज द नीड टू पेंट द लिप्स व्हेन दे वर गोइंग टू देयर ओन हाउस? At the most, they would eat and they go to sleep. Strange are the ways of modern girls. And how the girl talked. She was jabbering incessantly. Why must she talk with her own husband in English? Mrs. Malik had not picked up English. She had failed in this only. She had accomplished everything else in life. She learned ballroom dancing. Now let us have word meanings of it first. रियर व्यू ग्लास, बैक व्यू ग्लास ऑफ गाड़ी वगैरह, कार वगैरह के अंदर जो आगे का मिरर, पीछे का देखने वाला जो मिरर होता है वो। जैबरिंग मीन्स बिना रुके बात करना, बकबक करना, कंटिन्यूअसली बोलना। इंसेंसली ये पहले भी आया था, रेन के लिए ये यूज हुआ था, यहाँ पे भी विदाउट स्टॉपेज या विदाउट पॉज है, बिना रुके। अकम्पलिश मतलब अचीव, प्राप्त कर लेना, किसी भी चीज के अंदर कुशल हो जाना। बॉलरूम डांसिंग एक डांस का फॉर्म होता है, अ टाइप ऑफ वेस्टर्न डांस, जो अंग्रेजी कल्चर है, जो वेस्टर्न कल्चर है उसमें होता है। सो आई होप यू माइट हैव रिटन दीज वर्ड मीनिंग्स। नाउ लेट मी एक्सप्लेन द पेरीग्राफ्स। सो जो मिसेस मलिक की जो पुत्र वधु है वो अपने पति के पास में जो सीट है गाड़ी के अंदर, क्योंकि वो एक गाड़ी में सब बैठे हैं और एक और जो उन्होंने टैक्सी हायर किया है उसके अंदर कुछ सामान है, तो गाड़ी के अंदर आगे हस्बैंड ड्राइव कर रहा है और उसकी वाइफ उसके बगल में बैठी और पीछे मिसेज मलिक बैठी है। तो मिसेज मलिक की जो बेटे की बहू है वो अपने पति के बगल के सामने वाले सीट पर बैठी हुई थी, पीछे का जो देखने वाला ग्लास होता है उसको अपने सामने लाकर होठों को लिपस्टिक लगाने लग गई। अब होठों को कलर लगाने की कहां जरूरत है, लिपस्टिक लगाने की कहां जरूरत है? मिसेज मलिक एज अ मदर इन लॉ ये बातें सोच रही है, उनको लग रहा है कि इसकी कहां जरूरत है, क्योंकि जब वो लोग अपने ही घर जा रहे हैं, कोई देखने वाला, कोई मिलने वाला परिवार का और कोई सदस्य नहीं आ रहा, कोई पार्टी थोड़ी ही है। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, वो घर जाएंगे, खाना खाएंगे और सो जाएंगे। बट मिसेज मलिक बोलती कि स्ट्रेंज आर द वेज ऑफ मॉडर्न गर्ल्स, ये जो मॉडर्न लड़कियां हैं इनका रंग ढंग अजीब ही होते हैं, स्ट्रेंज होते हैं, अजीब होते हैं। वह लड़की जो है, जो उनकी बहू है, हाउ शी टॉक्ड, किस तरीके से बात कर रही थी, शी वॉज जैबरिंग, वो बकबक किए जा रही थी बिना रुके, बिना पॉज के, वो और वो भी फिर अपने ही पति से। किसके ऊपर इम्प्रेशन झाड़ना है भाई, इंग्लिश में क्यों बोल रही है, आजकल की लड़कियां इंग्लिश में क्यों बोलती हैं? अपने ही पति से बात करना है तो अपने भाषा में बात करें, हिंदी में बात करें, इंग्लिश में कोई ऑफिस में थोड़ी बैठे। तो मिसेज मलिक का ये सब विचार था। और फिर मिसेज मलिक जो थी, एक ये प्रॉब्लम था कि उनको भी इसलिए शायद इंग्लिश उनके बेटे के बहू का बोलना पसंद नहीं आ रहा था, क्योंकि वो अंग्रेजी जो है, इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो पिक्ड अप नहीं कर पाई थी, वो नहीं सीख पाई थी, वो सिर्फ एक इसी सब्जेक्ट के अंदर, इसी टॉपिक के अंदर उन्होंने अपने आप को एक्सपर्ट नहीं किया था। यही कहीं ना कहीं वो लाइफ में अपने फेल है कि उन्होंने इंग्लिश स्पोकन नहीं किया, बाकी सब रेस्ट एवरीथिंग शी हैज अकम्प्लिश्ड, बाकी सब कुछ उन्होंने कुशलता से प्राप्त कर लिया था। इवन शी लर्न बॉलरूम डांसिंग, ये जो पार्टीज में बॉलरूम डांसिंग आजकल की जो न्यू जनरेशन करती है, कपल डांस, तो वो भी इवन उन्होंने सीख लिया था वेस्टर्न कल्चर का, बट बस इंग्लिश बोलना ही उन्होंने नहीं सीखा था। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस क्लास। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। वर्ड मीनिंग्स वगैरह सब मैंने ऑलरेडी आप लोगों को एक एक बताया है, एक्सप्लेन किया है, और फिर भी अगर आपको कुछ पूछना हो, यू कैन ड्रॉप योर मैसेज इन कमेंट बॉक्स एंड यू कैन आस्क। एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट माई वीडियो। रचना अग्रवाल, थैंक यू ऑल फॉर टुडेज क्लास। टिल हियर वी हैव स्टडीड, रेस्ट ऑफ द पार्ट विल स्टडी इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू।